स्मार्ट केयर पॉकेट फिल्टर डॉपलर कैसे यूज़ करते हैं, ये बॉक्स की मैं अनबॉक्सिंग करता हूँ। जैसे ही बॉक्स को खोलेंगे हम, सबसे पहले हमें ये डिवाइस मिल जाएगा। ये इसका प्रोब है, ये चार्जिंग केबल है एंड ये इसकी मैनुअल बुक है। ठीक है, तो अब प्रोब को डिवाइस को कनेक्ट कैसे करते हैं बताता हूँ। सबसे पहले मैं इसके आपको फंक्शन बता देता हूँ। तो ये प्लस माइनस का, ये जो डिवाइस है ये प्लस माइनस का वॉल्यूम का बटन है, ये पावर ऑन ऑफ का बटन है एंड ये इसका स्पीकर है और ये इसका डिस्प्ले है। और प्रोब में ये इसका पावर ऑफ पावर ऑन का बटन है, सेटिंग बटन है और ये जो आपका आइकॉन डिस्प्ले करेगा वो है। तो डिवाइस को हम ऑन करेंगे सबसे पहले तो, और ये दोनों वायरलेस कनेक्टिविटी है। ठीक है, ये दोनों वायरलेस कनेक्ट होंगे, ना कि कोई वायर से। तो सबसे पहले हम डिवाइस को ऑन करेंगे लॉन्ग प्रेस करके, ये ऑन हो गया। तो यहाँ पे हमें ये वॉल्यूम का आइकॉन शो हो रहा है कि 8 वॉल्यूम पे है, बैटरी इंडिकेटर है और ये डिस्प्ले एरिया है। और इसे भी हम लॉन्ग प्रेस ऑन करेंगे, जैसे ही ऑन करेंगे एक इंडिकेशन आ जाएगा, ये देखिएगा ये इंडिकेशन आ गया। अब ये दोनों को कनेक्ट कैसे करते हैं, सबसे पहले ये जो वॉल्यूम के बटन है ये दोनों को लॉन्ग प्रेस करेंगे। इसको कनेक्ट कैसे करेंगे वायरलेसली, तो सबसे पहले जो दो वॉल्यूम के बटन है इनको लॉन्ग प्रेस करेंगे और जो ये सेटिंग का बटन है इसको भी लॉन्ग प्रेस करेंगे। तो देखिएगा ये जो डिवाइस में ये जो एक आइकॉन है ब्लिंक हो रहा है, मतलब ये कनेक्शन मांग रहा है और ये भी ब्लिंक हो रहा है। तो ये ऑटोमेटिक दोनों कनेक्ट हो जाए। ये देखिए इसका भी ब्लिंक बंद हो गया और इसका भी ब्लिंक बंद हो गया। इसके हमने ये दोनों वॉल्यूम और प्लस माइनस लॉन्ग प्रेस करे थे और इसका जो सेटिंग बटन है वो लॉन्ग प्रेस करा था। ठीक है, तो ये दोनों ऑटोमेटिक कनेक्ट हो गए हैं। अब ये देखिए आवाज़ कर रहा है। ठीक है, और इसको जो चार्जिंग कैपेसिटी है दोनों की, प्रोब की और डिवाइस की, ये 2 से 4 घंटे है। ओके, ये इसका डिस्प्ले एरिया है।